सीसवाली कस्बे में अचानक आई बारिश से कृषि मंडी प्रांगण में एफसीआई गेहूं खरीद केंद्र में गेहूं भीग गया। गेहूं भीगने से किसानों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं किसानों की ढेरियों में बरसात का पानी भरने से गेहूं अलग से निकाला गया। एफसीआई क्वालिटी इंस्पेक्टर जितेंद्र सिंह पाल ने बताया कि समर्थन मूल्य पर किसानों के गेहूं खरीदा जा रहा था, माल का उठाव किया जा रहा था, तभी अचानक लगभग बारिश आ जाने के कारण तुलाई बंद करनी पड़ी। वहीं खुले में पड़े गेहूं के 3-4 ढेर भीग गए हैं, जिनकी भी नमी कम होते ही तुलाई करवा दी जाएगी।